जब आप अपनी गर्दन को मोड़ते हैं तो यह आपके जोड़ों को हिलाता है, जो कभी-कभी तरल पदार्थ में छोटे हवा के बुलबुले फूटने का कारण बनता है, जिससे वह पॉपिंग आवाज आती है। लेकिन अगर आप अपनी गर्दन को बहुत जोर से घुमाते हैं, तो आप रक्त वाहिका की परत को फाड़ सकते हैं। कुछ दुर्लभ मामलों में यह आंसू रक्त का थक्का बनने का कारण बन सकता है, जो फिर मस्तिष्क तक पहुंच सकता है। वहां यह थक्का रक्त प्रवाह को अवरुद्ध कर सकता है और स्ट्रोक का कारण बन सकता है।